दर्शन करके भक्त सिहावे। सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं हम लोग बटुक भैरव आए हैं और आज जो कि है हरियाली श्रृंगार है। चलिए आपको हम अंदर से दिखाते हैं कैसा डेकोरेशन है। तो हमारे साथ बने रहिए आप लोग। कियारा ब्लॉग 9004। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। सो ये जो है इसी के अंदर हम लोग अभी चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे होता है यहाँ पे हरियाली श्रृंगार, जो कि यहाँ पे पूरा ही बर्फ़ से पूरी लगी रहती है। और आप लोग देख भी सकते हैं यहाँ पे कितनी बड़ी लंबी लाइनें लगी हुई है। बस देखते रहिए, यहाँ पे बस पहुँच रहे हैं। हम आपको दिखा सकते हैं, देखिए कितनी अच्छी डेकोरेशन है। बस इंतज़ार, ये देखिए गाइस। आप लोग देख सकते हैं हम लोग धीरे धीरे मंदिर की तरफ पहुंच रहे हैं। जो कि बटुक भैरव जाने के लिए हम लोग, यहाँ का डेकोरेशन भी कितना अच्छा है। पीछे रखा था कितनी लंबी लाइन लगी। गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कितनी लंबी लाइन लगी है सिर्फ हरियाली श्रृंगार के लिए। और बाकी हम अंदर से दिखाते हैं आपको कैसा है। देख सकते हैं ये भी कितनी सुंदर तरीके से बनाया गया है। और देखिए अब हम लोग अंदर की तरफ जा रहे हैं। अब हम लोग गुफा में घुसने वाले हैं, जो कि बहुत लंबी लाइन है। हम लोगों ने थोड़ा सा वो किया, बीच में से ही घुस गए हैं, तो ही आपको इतनी जल्दी दिखा सकते हैं। चलिए अंकल। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं अब हम लोग धीरे धीरे अंदर की तरफ घुस रहे हैं, जो कि लाइन अंदर जा रही है। गुफा में हम लोग अब घुसने वाले हैं, जो कि बहुत अच्छा ही डेकोरेशन है यहाँ पे। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं हम लोग गुफे के अंदर घुस चुके हैं और ये देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी डेकोरेशन है, जो कि पूरे ही पत्तियों से एकदम घिरा हुआ है। और ये देख सकते हैं आप लोग की तरफ बर्फ भी है, जो कि हम लोग कैसे ही जाए अंदर। और ये देख लीजिए गाइस, आप लोग एकदम देख सकते हैं, जो कि हम लोग। और यार बहुत ठंडा है। और जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बर्फ़ की सिल्लियों भी हैं और हम लोग काफ़ी अच्छा लुक है यहाँ पे, देखने में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और कभी आओ आप लोग भी बनारस, आप लोग को भी घुमाया जाए। ऐसा लग रहा है हम लोग कश्मीर में आ गए हैं, जो कि बहुत ही मस्त है। आप लोग भी कभी आइए बनारस, घुमाएं आपको भी बटुक भैरव, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके हमको भी। सर हम लोग तो बनारस के ही, हम लोग तो हमेशा ही आते रहते हैं। आप लोग कभी आओ बनारस। तो आप लोग अपने दिलों को थाम के रखिए, क्योंकि हम लोग अंदर की तरफ बढ़ते गए हैं। और ये देख सकते हैं आप लोग क्योंकि हमारे बाबा एकदम घिरे हुए हैं। और गाइस आप लोग ये भी देख सकते हैं कितनी अच्छी डेकोरेशन है। ये देखिए गाइस, आप लोग ये देख सकते हैं। गाइस आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी डेकोरेशन है।
गले ऊपर गले मना कर रहे हैं। मठ में सुंदर लटकत जावा सिद्धकार कर भैरो बाबा